الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه واله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون قبل احترام حاضرين الجمعة سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اسلام سے عزت و مقام عطا فرمایا بعدہ درود و سلام ہو اس نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے جن پر درود و سلام دنیا و آخرت کی کامیابی کا ایک بہترین وسیلہ اور ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین دین کے مسئلے کو لے کر کے اگر لوگوں کو دیکھا جائے تو اس دنیا میں تین قسم کے لوگ پائے جاتے ہیں کفار جو اپنے دین پر فخر کرتے ہیں اپنے دین کو اپنی دنیا کی کامیابی کا دنیا کی عزت کا ذریعہ سمجھتے ہیں وہ اپنے دین کے لیے مرنے مٹنے تیار ہو جاتے ہیں اور اپنے دین کے ذریعے اس دنیا میں عزت مقام اور مرتبے کی تلاش میں رہتے ہیں جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لِيَكُونُوا لَهُمْ عِزَّا ان لوگوں نے اللہ کے علاوہ کچھ دوسرے معبود بنا لیے ہیں جن کی وہ عبادت میں لگے ہوئے رہتے ہیں لِيَكُونُوا لَهُمْ عِزَّا تاکہ یہ آلِهَة ان کے لیے عزت مقام مرتبے کا ذریعہ بن سکیں اور جیسا اللہ تعالیٰ نے قوم فرعون کے جادوگروں کے تعلق سے کہا کہ وَقَالُوا بِعِزَّتِ فِرْعَوْنَ إِنَّا لَنَحْنُ الْغَالِبُونَ فرعون کی عزت کی قسم لے کر کہ انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کا مقابلہ شروع کیا تو انسان عام طور پر اس دنیوی زندگی میں عزت کا بھوکا ہوتا ہے عزت کا محتاج ہوتا ہے مقام و مرتبے کی تلاش میں رہتا ہے تو ایک قسم لوگوں کی وہ ہے جو اپنے معبودان باطلہ کے ذریعے اپنے
गलत दीन के जरिए इज्जत और नामूस की तलाश में रहते हैं। और दूसरे किस्म के वो लोग हैं जो मुनाफिकीन हैं, इस्लाम के मानने वाले, इस्लाम को कबूल करने वाले, जिनके दिलों में या तो हकीकत में इस्लाम नहीं है या जिनके दिलों में इस्लाम तो है लेकिन इस्लाम इतना कमज़ोर है, ईमान इतना कमज़ोर है कि वो अल्लाह की बताई हुई चीज़ों से इज्जत और नामोस तलाश करने के बजाय वो काफिरों से दोस्ती, गैर मुसलमानों से ताल्लुकात के बढ़ाने, दुनियावी मालूमता के जरिए, दुनियावी आराम और आसाइश के जरिए मकाम और मर्तबे की तलाश में रहते हैं। और ये लोग दीन की हकानियत को नहीं समझते, दीन की तालीमात की हकीकत को नहीं जानते। दुनियावी चीज़ें इन्हें दिखाई देती हैं, दुनियावी माल और दौलत इनकी नज़रों में होती है और ये हमेशा इनकी नज़र दुनिया पे जाकर के रुक जाती है, दुनिया से आगे आम तौर पे बढ़ नहीं पाती। ऐसा के ताल्लुक से अल्लाह ने कहा कि बशरिल मुनाफिकीन बअन्न लहुम अज़ाबन अलीमा अल्लज़ीन यत्तखिज़ून अल-काफिरीन औलिया मिन दूनिल मुमिनीन अयबतगून इंदहुम अल-इज़्ज़ा फ़इन्नल इज़्ज़ता लिल्लाहि जमीअ। ए नबी, आप इन मुनाफिकों को दर्दनाक अज़ाब की खुशखबरी सुना दें। ये लोग काफिरों को दोस्त बना करके इस फिक्र में, इस तलाश में रहते हैं कि दुनिया में हमें मकाम और मर्तबा मिल जाएगा, जबकि अल्लाह ने कहा फ़इन्नल इज़्ज़त लिल्लाहि जमीअ के मुकम्मल इज़्ज़त तमकिनत वक़ार मकाम मर्तबा सिर्फ अल्लाह ताला ही के हाथ में है, वो जिसे चाहे इज़्ज़त मकाम मर्तबा दे दे दे। तीसरे किस्म मोमिनों की है जिन्होंने दीन इस्लाम को कबूल किया, जिनकी ज़बान हाल, जिनकी ज़बान काल, जिनके आमाल, जिनके अखवाल, जिनके अफ़ाल अल्लाह के नबी की इस सिखाई हुई दुआ के मिसदाक होते हैं कि रज़ितु बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लाम दीना व बि मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबियन व रसूला। यानी ये लोग अपने अल्लाह से बतौर रब राजी हो चुके होते हैं, इस्लाम से बतौर दीन मुकम्मल उसको कबूल कर चुके होते हैं और मोहम्मद अलैहिस्सलाम को रसूल और नबी मान चुके होते हैं। इनकी कोई भी चीज, दुनिया का कोई भी मकाम मर्तबा, किसी भी किस्म की इज्जत, किसी भी किस्म की नामोस हो, किसी भी किस्म की बुलंदी हो, ये सिर्फ और सिर्फ इस्लाम के जरिए चाहते हैं, अल्लाह की इताअत के जरिए चाहते हैं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की पैरवी के जरिए तलब करते हैं। इन्हें यकीन है इस बात का, قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء। ये यकीन रखते हैं कि अल्लाह ताला जिसे चाहे सल्तनत दे दे, जिसे चाहे छीन ले, जिसे चाहे इज्जत वाला बना दे और जिसे चाहे जलील कर दे, ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के हाथ में है। और उन्हें इस बात पे यकीन है कि न कोई इंसान, न कोई जिन, न कोई नबी, न कोई फरिश्ता, न कोई पीर, न कोई वली किसी के हाथ में किसी को इज्जत देने का इख्तियार नहीं है। अगर इज्जत देता है तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला इज्जत अता करते हैं। मन काना युरीदुल इज्जत फलिल्लाहि इज्जतु जमीअ, जो इज्जत चाहता है, जो मकाम चाहता है, तो याद रखिए तमाम के तमाम मकाम और मर्तबे अल्लाह ताला की अपनी मिल्कियत में है, वो जिसे चाहता है इज्जत अता कर देता है। वलिल्लाहिल इज्जत वलिरसूलिही वलिलमुमिनीन, इज्जत तो अल्लाह की है, इज्जत तो अल्लाह के रसूल की है, इज्जत तो उन पर हकीकी मानों में ईमान रखने वालों की है। मुनाफिकों को इस बात का पता नहीं चल पाता कि उन्हें इज्जत कहां से हासिल करनी है। मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन, उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु जब इस्लाम लाए, अल्लाह ने उन्हें इज्जतें दी और वाकया कादसिया का वाकया बैतुल मक़दिस का है कि जब वो बैतुल मक़दिस की चाबी लेने के लिए पहुंचे, जब उनके कपड़ों को देख करके किसी सहाबी ने इतराज कर दिया कि आप कुछ बेहतर लिबास पहने होते, तो उस वक्त उन्होंने एक ऐसा जुमला कहा था जो जुमला हमेशा मानों में मुसलमान को उसके इस्लाम की, उसके दीन की हकीकत बताता है। और हमें से सबको पता होना चाहिए और पता होगा
कि जाहिलियत के दौर में उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जो इज्जत हासिल थी, जो मकाम हासिल था, जो मर्तबा हासिल था, उनका जो दबदबा मक्का के कुफार के दरमियान था वो तकरीबन सब जानते हैं। लेकिन इस मौके पर उन्होंने जो बात कही कि نحن قوم اعزنا الله بالاسلام فمهما ابتغينا العزه بغير ما اعزنا الله اعذبنا الله, कहते हैं कि हम वो कौम हैं कि अल्लाह ने हमें इस्लाम के जरिए इज्जत बख्शी है, इस्लाम के कबूल करने के बाद अल्लाह ने अहले ईमान में मकाम अता किया, इज्जत अता की है। अगर हम इस्लाम को छोड़ करके किसी और चीज में, दुनिया की मसाइल में, कपड़ों में, मालदारी में, पैसों में, सवारियों में, चाहे जो आप ले लें, किसी और में हम इस्लाम के अलावा इज्जत तलाश करने की कोशिश करेंगे तो उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा अज़ल्लनल्लाह, अल्लाह हमें ज़लील करके रख देगा। ये वो उमर बिन खत्ताब कहते हैं जिन्होंने अपनी जिंदगी का ज़ाती तजर्बा किया, जो बड़े इल्म बसीरत की बात किया करते थे, जिनके ताल्लुक से अल्लाह के नबी ने कहा कि अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो उमर नबी होता, जिनके ताल्लुक से अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कहा हर उम्मत में एक मुहद्दस हुआ करता है जिस पर अल्लाह की तरफ से इल्हाम होते हैं, इस उम्मत के मुहद्दस उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं। वो अपने तजुर्बे से, इल्म से कहते हैं कि देखो मेरी जिंदगी तुम्हारे सामने है, जाहिलियत में बड़ा अजीज था, जाहिलियत में बड़ा मजबूत था, लेकिन मैं ये मानता हूँ कि अल्लाह ताला ने हकीकी इज्जत दी है तो इस्लाम से दी है, इस्लाम से जिसको इज्जत मिले वो हकीकी इज्जत है, वरना दूसरी तमाम इज्जतें खत्म होने वाली हैं, वो कोई इंसान को फायदा नहीं पहुंचाती। ये लोगों की तीसरी किस्म है, जैसा मैंने कहा कि कुफार अपने दीन पर जंग करके उससे इज्जत लेना चाहते हैं, बातिल मजहब बातिल दीन किसी को क्या इज्जत देगा। मुनाफिकीन अल्लाह की आयात को, अल्लाह के नबी के हदीस को छोड़ करके लोगों के जरिए, काफिरों के जरिए, मालो दौलत के जरिए, दुनिया के जरिए इज्जतें कमाना चाहते हैं, वो इज्जत आरिजी है, वो इज्जतें कभी उन्हें नहीं मिल पाएंगी, बल्कि उसके बदले जिद्दत अल्लाह ने उनके हक में रखी है। और मोमिन हकीकी मोमिन वो होता है जिसको सिर्फ अल्लाह से दौ लगानी होती है, अल्लाह से उम्मीद होती है, वो इस्लाम की एक एक तालीम पर अमल करते हुए इज्जत वकार और फख्र महसूस करता है कि मैं मुसलमान हूं। मुअज़्ज़ज़ अल्लाह ताला ने फरमाया वमन अहसनु कौलन मिम्मन दाअ इलल्लाह वअमिला सालिहन वक़ाला इन्नी मिनल मुस्लिमीन, उससे बेहतर किसकी बात हो सकती है जो दीन पर अमल पैदा हो, नेक काम करे, ईमान ला चुका हो और बरबला तौर पर कहे, डंडे की चोट पर कहे इन्नी मिनल मुस्लिमीन, मैं इस्लाम के मानने वालों में से हूँ जो इस्लाम लोगों को इज्जत अता करता है। मुअज़्ज़ज़ इस्लाम इज्जत व मकाम का एक बेहतरीन जरिया है। इस्लाम में अल्लाह ताला ने ऐसी खूबियां रखी हैं, इस्लाम में अल्लाह ने ऐसे इम्तियाजात रखे जो किसी और मजहब में कभी नहीं पाए जा सकते, हत्ता कि यहूदियत को लीजिए, ईसाइयत को लीजिए, जितने पुराने मजहब हैं उन तमाम मजाहिब समावियत को लीजिए, आसमानी मजाहिब को लीजिए, किसी मजहब में वो इज्जत और मकाम कयामत तक बाकी नहीं है जो अल्लाह ने इस इस्लाम के जरिए इस्लाम के मानने वालों को इज्जत और मकाम अता करने का वादा किया है। मौजूद हाजरीन, सबसे पहली चीज, इस इस्लाम के जरिए अल्लाह ने हम मुसलमानों को अल्लाह से जितना करीब किया, अपने आप से जितना करीब किया, अपना साथी बताया, अपना दोस्त बताया, अपना मानने वाला बताया, कहीं कहता है या इबादी, ऐ मेरे बंदो, ऐ मेरे बंदो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, मुख्तलिफ उसलूब से अल्लाह ने खिताब करते हुए बंदे को अपने से सबसे करीब तसव्वुर किया, अपना ताल्लुक अपने बंदे से जोड़ के रखा, कहा फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम, तुम मुझे याद करो तो मैं तुम्हारा तज़किरा करूँगा, तुम मजलिस में मेरा जिक्र करो तो मैं तुमसे ज्यादा बेहतर मजलिस में तुम्हारा तज़किरा करूँगा। यह अल्लाह से ताल्लुक, यह अल्लाह से ताल्लुक सिर्फ और सिर्फ इस्लाम में, इस्लाम के अलावा किसी और मजहब इस्लाम को उस मास के मानने वालों को अल्लाह से जोड़ता नहीं है, सिर्फ इस्लाम की यह खूबी है, इस्लाम का इम्तियाज है कि वो बंदे को उसके मानने वाले को अल्लाह से जोड़ देता है, और जो अल्लाह से जुड़ जाए यकीन तौर पर अल्लाह ताला उसे बड़ी इज्जत, बड़ा मकाम और बड़ा मर्तबा अता करते हैं। और मौसा साजरी,
جو دین اللہ تعالیٰ نے ہم مسلمانوں کے لیے اختیار کیا اس کے تعلق سے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس جو مذہب رکھا، اپنے پاس جو دین رکھا وہ اسلام ہے، اور اسی اسلام کو ہمارے درمیان اتار دیا، اسی اسلام کو اللہ نے ہمارے درمیان اتار دیا۔ تو اسلام وہ بہترین وسیلہ، بہترین ذریعہ اور بہترین اللہ سے جڑنے کا ذریعہ ہے کہ بندہ اگر اس کو مضبوطی سے تھام لے تو اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق گویا مضبوط سے مضبوط ترین کر لیتا ہے۔ اور معزز حاضرین، اسلام کی خوبیوں میں سے یہ خوبی ہے، اسلام کی خوبیوں میں سے یہ بھی خوبی ہے کہ اسلام نے کسی سفارشی کو، کسی وساطت کو، کسی درمیانی آدمی کو، کسی دلال کو نہیں رکھا۔ ہر بندے کا سیدھے تعلق اللہ سے جڑتا ہے، ہر بندہ سیدھے اللہ سے پکار سکتا ہے، اللہ سے مانگ سکتا ہے، ہر بندہ سیدھے اللہ کے سامنے اپنی حاجت رکھ سکتا ہے۔ نہ کوئی درمیانی شخص کی ضرورت ہے، نہ کسی ترجمہ کرنے والے کی ضرورت ہے، نہ کسی نیک آدمی کی ضرورت ہے، کسی کی کبھی کوئی ضرورت اسلام میں محسوس نہیں۔ اللہ اور بندے کے درمیان کوئی چیز نہیں ہوتی، کوئی آڑ نہیں ہوتی، بغیر کسی واسطے کے اللہ تعالیٰ نے اس اسلام میں وہ تعلق رکھا ہے جو کسی اور مذہب میں نہیں پایا جاتا۔ دوسرے مذاہب کو لیجئے، کسی کے واسطے سے جانا پڑے گا، عیسائیوں کو لیجئے، جا کر کے ان کے چرچز میں جو چیک ہوتے ہیں معافی نامے لکھوانے پڑتے ہیں، پوپ معافی نامہ لکھ کر کے دیتا ہے۔ اور اسی طریقے سے دوسرے تمام مذاہب کو آپ لیجئے، واسطے بہت سے ہوتے ہیں، لیکن اسلام وہ اکیلا مذہب ہے، اسلام وہ اکیلا دین ہے کہ جس پر انسان فخر کر سکتا ہے۔ قابل فخر بات یہ ہے کہ اس کے اور اس کے رب کے درمیان کبھی کوئی واسطہ نہیں بنتا، بلکہ علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے مختلف جگہ یہ بات پیش کی ہے کہ تم سے یہ سوال کرتے ہیں تو اے نبی آپ یہ جواب دو، تم سے پوچھتے ہیں اے نبی آپ یہ جواب دو، لیکن جب اللہ تعالیٰ نے اللہ کے اپنے تعلق کا بندوں سے ذکر کیا تو کہا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، کہ جب میرے بندے میرے تعلق سے اے نبی آپ سے کچھ پوچھیں تو وہاں پر یہ الفاظ بھی ہے کہ اے نبی آپ کہو کہ میں قریب ہوں، بلکہ اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی کو ہٹا کر کے سیدھے بندے سے مخاطب ہو جاتا ہے۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي، اے نبی اگر آپ سے میرے بندے میرے تعلق سے کچھ پوچھیں تو اللہ نے نبی کو ہٹا دیا، بندے سے کہا فَإِنِّي قَرِيب، میں تم سے بالکل قریب ہوں، میں تم سے بالکل قریب ہوں۔ دین اسلام کوئی واسطہ نہیں چاہتا، کوئی سفارش نہیں چاہتا، یہ اسلام کا ایک بہت بڑا امتیاز ہے۔ اور اسی طریقے سے معزز حاضرین، اسلام کے امتیازات میں سے یہ بھی ایک امتیاز ہے کہ اسلام علم پر مبنی مذہب ہے، یہ خرافات نہیں ہے، یہ واہیات نہیں ہے، یہ توہمات پرستی والا دین نہیں ہے، یہ خوابوں والا دین نہیں ہے، یہ لوگوں کی عقلوں والا دین نہیں ہے، لوگوں کی فکر والا دین نہیں ہے۔ یہ دین ہے تو صرف اور صرف وہ دین ہے جس کی بنیادیں ٹھوس علم پر ہوتی ہیں، علم پر جس کی بنیادیں بنتی ہیں، ایک قرآن کے ذریعے جس وحی کی ابتدا ہوئی ہو۔ یاد رکھیں وہ دین علم کی، تعلیم کی، علماء کی، علم کی طرف منسوب ہونے والوں کی وہ عزت مقام عطا کرتا ہے کہ جو مقام و مرتبہ کسی اور انسان کو اس دنیا میں کبھی حاصل نہیں ہو سکتا۔ کہیں اللہ کے نبی کہتے ہیں خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، دنیا میں تم میں سب سے افضل، سب سے اونچے مقام والا، سب سے اونچے مرتبے والا وہ شخص ہے جو قرآن سیکھنے اور سکھانے بیٹھ جائے۔ اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ جیسے بلند کرتا ہے اللہ تعالیٰ علم والوں کو بھی بلند کرتا ہے۔ معزز حاضرین، اس اسلام کی خوبی یہ ہے، قابل فخر بات یہ ہے، قابل عزت بات یہ ہے کہ اسلام کے ماننے والوں میں جو علم کے پیچھے لگ جائے اللہ تعالیٰ اسے عزت و مقام عطا کرتے ہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں تک کہہ دیا من یرید اللہ به خیرا یفقہ فی الدین، کہ اللہ کسی کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کر لے، اللہ کسی کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کر لے تو دین کی تعلیم میں اسے لگا دیتا ہے، دین کی فقہ اسے دے دیتا ہے، دین کی سمجھ اسے عطا کر دیتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ سے عزت عزت دینا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ اسے مقام دینا چاہتے ہیں، اور ان کے مقام کو بڑھاتے بڑھاتے اللہ نے انبیاء کے وارثین قرار دیا۔ یہ وہ مذہب ہے جو علم کا مقام و مرتبہ بڑھاتا ہے، علم کی نسبت رکھنے والوں کو مقام و مرتبہ، عزت و مکانت عطا کرتا ہے۔ اور معزز حاضرین، اس دین اسلام کے ذریعے جو عزتیں حاصل ہوتی ہیں، اس اسلام کو جو مقام حاصل ہے، اس میں سے ایک مظہر یہ بھی ہے
कि इसमें कभी किसी बंदे के मुंह पर तौबा का दरवाजा बंद नहीं किया जाता। तौबा का दरवाजा हमेशा खुला है, तौबा का दरवाजा हमेशा खुला है। चाहे गुनाह जितने हो जाए, चाहे गलतियां जितनी हो जाए, जब इंसान को पता चले कि उसका एक रब है, उसका एक अल्लाह है जो उसकी तौबा को कबूल करने वाला है, उसकी तौबा को कबूल करके गुनाहों की बख्शिश करने वाला है, अपनी रहमतों के साए में उसे लेने वाला है, तो मासा सादरी ऐसा कोई दीन, ऐसा कोई मजहब नहीं है, जिसने तौबा के दरवाजे इंसान की मौत तक खुले रखे हों। जब तक के इंसान की रूह आकर के यहाँ पर अटकने न लगे, मौत उसकी करीब ना आ जाए, सकरात की आखिरी हालत जब तक क्यों ना हो, अल्लाह बंदे की तौबा कबूल करता है, माफ करता है, दरगुजर करते रहता है। ये इस्लाम की खूबी है, इस्लाम का इम्तियाज है, जिसकी वजह से एक मुसलमान बंदा इस्लाम पर फख्र महसूस कर सकता है। ये मैंने कुछ बातें आपके सामने पेश की, इसका पता होगा तो आप समझ पाएंगे। जिसको पता ही ना हो, जो इस्लाम ही को ना जानता हो, जो इस्लाम पर अमल करते हुए शर्माए, जिसको इस्लाम पर अमल करते हुए शर्म महसूस हो, अपनी सोसाइटी में, अपने माशरे में इस्लाम की किसी तालीम पर अमल करते हुए जिसे झिझक महसूस हो, याद रखे उसने अपने पास रखे खजाने को अभी जाना नहीं है, उसको अपने खजाने का इल्म नहीं है, वो अपने इस्लाम को जानता नहीं है। जो अपने इस्लाम को न जाने वो कहाँ से इज्जत है उससे हासिल करेगा? जो अपने इस्लाम को न जाने, जो अपने इस्लाम पर पूरा यकीन न रखे, वो कहाँ से अपने आप को कामयाब और इज्जत वाला बना पाएगा? इज्जतें मिलेगी तो आरजी होगी, इज्जतें मिलेगी तो आरजी होगी, वरना इस्लाम की इज्जत एक मरतबा बंदे को अगर मिल जाए तो कभी वो इज्जत खत्म नहीं होती है। इज्जत हर हाल में मुसलमान को है, हत्ता कि अगर जंग के मैदान में क्यों ना हो, या मामूली हालात में क्यों ना हो, अगर किसी मुसलमान को जुल्मत कत्ल कर दिया जाए, जंग के मैदान में भी मार दिया जाए, वो पूरी इज्जत की मौत मरता है, पूरी इज्जत की मौत वो मरता है, शहादत का दर्जा उसे मिलता है, अल्लाह ने शहीद का मकाम उसे अता किया है, जीते हुए भी इज्जत उसने हासिल की, मरते हुए भी उसने इज्जत हासिल की। ये इस्लाम है जो इज्जतें अता करता है, ये इस्लाम है जो इज्जतें अता करता है। तो हाज़रीन अपने इस्लाम को हकीकी मानों में समझने की कोशिश करें, इस इस्लाम की नेमत को समझने की कोशिश करें, इस्लाम पर पूरे सच्चे दिल के साथ, पूरे सच्चे दिल के साथ, बगैर किसी शक के, बगैर किसी झिझक के, बगैर किसी शर्म के, बगैर किसी डर के, बगैर किसी चापलूसी के, बगैर किसी दिखावे के, सच्चे दिल के साथ इस्लाम पर अमल पैरा हो, तो अल्लाह ताला इस दुनिया में भी इज्जतें अता करते हैं, आखिरत में अल्लाह ताला अपनी रजामंदी, अपनी खुशनुदी और जन्नतों का उसे हकदार बनाते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इस इस्लाम को सही मानों में समझने की तौफीक नसीब फरमाए, हमें जब तक जिंदा रखे अल्लाह ताला इस्लाम की हकीकत को समझने और मानने वाला और अमल करने वाला बना करके जिंदा रखे। आमीन। अकूलु قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وللسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. معزز حاضرین، اسلام قابل فخر، قابل عمل، قابل عزت، ایک ایسا دین ہے جس کو اللہ نے جو مقام عطا کیا اس کو صحیح معنوں میں جو مضبوطی سے تھام لے، اللہ تعالیٰ اس کے نفس کو، اس کی سوچ کو، اس کی جو احساسات ہوتے ہیں اس کو وہ قوت عطا کرتے ہیں جو قوت اس دنیا کے بڑے سے بڑے طاقتور، بڑے سے بڑے مالدار، بڑے سے بڑے عہدے والے کو حاصل نہیں ہوتا. جو اطمینان اللہ تعالیٰ اس مسلمان کو عطا کرتے ہیں وہ اطمینان کسی اور کو حاصل نہیں ہوتا ہے. اس اسلام کی خوبیوں میں سے خوبی یہ ہے کہ یہ اپنے بل بوتے پہ ٹہرتا ہے، اپنے قدموں پہ ٹہرتا ہے، باطل کا چیلنج کرتا ہے، باطل کا مقابلہ کرتا ہے. یہ کبھی آنکھ سے آنکھ چھپا کر کے بھاگنے والا دین نہیں ہے، بلکہ آنکھوں میں آنکھ ڈال کر کے بات کرنے والا دین ہے. اشداء علی الکفار رحماء بینہم، کافروں پر اتنا ہی سخت یہ دین ہے،
ये मुसलमान हैं तो आपस में उतने ही एक दूसरे पर रहम करने वाले, एक दूसरे को अपने आप पर एसार देने वाले मुसलमान हुआ करते हैं। मौसा सादरी, इसकी खूबियों में से एक अजीम खूबी यह है कि इसके मकासिद में, इसके जो बुनियादें हैं, इसकी बुनियादों में एक बुनियाद यह है कि अहले किताब की मुखालफत करो, काफिरों की मुखालफत करो। काफिरों की मुखालफत, मुशरिकों की मुखालफत, अहले किताब की मुखालफत, अहले किताब से मुराद यहूदी और नसारा, इनकी मुखालफत, याद रखें इस्लाम के मकासिद में से एक मकसद है, इस्लाम के मकासिद में से एक मकसद है। जो अपने बलबोते पे ठहरा हो सामने वाले के मुकाबले का कोई दम नहीं रखता, जो अपने बलबोते पे ठहरा हो, जो हक पे हो, जो बिल्कुल सच्चा हो, वो हर एक के मुकाबले के लिए तैयार रहता है, तो दीन इस्लाम इन तमाम की मुखालफत का हमें हुक्म देता है। उसकी एक मिसाल इसी मुहर्रम के महीने में है। मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने फिरौन से निजात दी। मूसा अलैहिस्सलाम ने 10 मुहर्रम को शुक्र का रोजा रखा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने उनकी इत्तबा करते हुए, अल्लाह का शुक्र बजा लाते हुए 10 तारीख का रोजा रखा। फिर जब आपको पता चला कि अहले किताब भी रोजा रखते हैं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कहा अगले साल से मैं 9 तारीख का भी रोजा रखूंगा, यहूदियों की मुखालफत करूंगा, यहूदियों की मुखालफत करूंगा। इस्लाम इन यहूदियों की, इन अहले किताब की, इन कुफार की मुखालफत का हमें हुक्म देता है। तो मज़ा 9-10 तारीख का रोजा याद रखें, ये अल्लाह ताला के नजदीक बड़ा ही अफजल अमल वाला रोजा है, बल्कि एक साल के गुनाहों की मगफिरत का रोजा है। पता नहीं आज हम जिंदा हो कल हम जिंदा हो, इसकी कोई गारंटी नहीं है। एक साल के गुनाह बंदे के माफ हो जाए, ये अल्लाह ताला की तरफ से बड़ा इनाम है। मुसलमान, ये मुखालफत 9-10 के रोजे के जरिए होती है। मुहर्रम के 9-10 को रोजा रखा जाए, और मुखालफत जैसा मैंने कहा, इस्लाम की इज्जत, इस्लाम को मकाम, इस्लाम को मर्तबा देने वाला अमल है। जिसको इस्लाम का पता ना हो, इस्लाम की तालीमात का पता ना हो, वो खुद बे अमल हो, इस्लाम की हक्कानियत ना जानता हो, इस्लाम के अरकान का सही मानों में उसे पता ना हो और वो उस पर बामल ना हो, उसे कहाँ की इज्जत मिलेगी, उसे कहाँ का मकाम मिलेगा। दुनिया की तमाम दौलत सिमट कर उसके गोद में भी आ जाए, उसे वो इज्जत नहीं मिलेगी जो इस्लाम अता करता है। ऐसे बहुत से वाकयात तारीख में हमें मिलेंगे, बहुत से वाकयात तारीख में हमें मिलेंगे कि अल्लाह ताला ने इज्जतें अता की हैं तो इस्लाम के जरिए अता की हैं। तो मौसरी, इस्लाम पर अमल पैरा हो, पूरे एहतराम के साथ, पूरे ईमान के साथ, पूरी सच्चाई के साथ, और अल्लाह पर यकीन रखते हुए कि हमारी इस दुनिया में वजूद का, हमारी इज्जतों का, हमारे मकाम मर्तबे का वाहिद जरिया है तो सिर्फ इस्लाम है। और जो शख्स इस्लाम की किसी तालीम पर अमल पैरा करने में झिझकने लगे, शर्माने लगे, तो याद रखे वो इस्लाम का बड़ा कमजोर है, ईमान उसका बड़ा कमजोर है। बल्कि मैं यहां तक कहता हूं कि अगर कोई मुसलमान इस बात की कसम खा ले कि इस्लाम की कोई भी सच्ची तालीम अगर साबित हो जाए, दुनिया की तमाम तालीमात से सबसे अफजल, सबसे बेहतर, सबसे नफा बख्श और सबसे इज्जत वाला काम है, तो कभी उसकी कसम झूठी नहीं होगी, कभी उसकी कसम झूठी नहीं होगी। अगर इल्म ना हो तो कम से कम यकीन हो अल्लाह पर, यकीन हो इस दीन पर, यकीन हो अल्लाह के इस भेजे हुए मजहब पर कि ये हक मजहब है, अल्लाह का भेजा हुआ दीन है, अल्लाह की भेजी हुई तालीमात है। कम से कम इतना तो इंसान करे, झिझकना, शर्माना, या दीनी तालीमात पर अमल करते हुए आदाए बाएं देखना कि कोई देख ना ले, ये कैसा इल्म है, ये कैसा अमल है। इस्लाम की हक्कानियत को समझने की कोशिश करें, इस्लाम की हक्कानियत को जानने की कोशिश करें, इस्लाम के जरिए इज्जत पाएं, इस्लाम के जरिए इज्जत और मकाम पाएं। इस्लाम भी वो मजहब है जो हकीकत में मुसलमानों को इज्जतें अता करता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इस इस्लाम को सही मानों में मजबूती से पकड़े रखने की तौफीक नसीब फरमाए, उस पर अमल पैरा होने की तौफीक नसीब फरमाए, और जब तक हमें जिंदा रखे इस इस्लाम का मानने वाला, इसकी छोटी सी छोटी तालीम को अहमियत दे करके उस पर अमल करने वाला बना करके जिंदा रखे। और इसी वजह से याद रखें, किसी भी इस्लाम की छोटी सी तालीम का मजाक उड़ाना ये उसको इस्लाम से बाहर निकाल देता है। किसी भी इस्लाम की तालीम छोटी सी छोटी क्यों ना हो, किसी की दाढ़ी का मजा, किसी की मिसवाक का मजा, किसी के बुरखे का मजा, किसी की पैंट अगर टखने से ऊंची हो उसका मजा, या किसी भी चीज का मजा अगर कोई बंदा उड़ा ले तो सीधे इस्लाम से बाहर निकल जाता है। इस्लाम वो मकाम मर्तबा रखता है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें
بعمل مسلمان رہ کر کے زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.